हाल है जी फैमिली मेरी दूसरी फैमिली कैसे आ जाऊँ ना अपने घर की ना छत पे आए हैं। देख लें 2 बिल्लियाँ भी हैं, मस्ती कर रही। ये हमारे घर में ही पड़ी हैं समझ लें। ये इनके छोटे भाई जो हैं उन्होंने ही पाली हैं, उनके पेट हैं। ये इनकी शरारतें देखें। बारिश भी आज काफ़ी हुई है। लाइट चली गई थी, छत पे हम चाय पी रहे हैं। बराह करम हमारी वीडियोस को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और साथ ही घंटे को भी ज़रूर दबा दें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस और इत्तलाआत आपको बर वक्त मौसूल हो सकें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।